सर्दी जुकाम से परेशान हो? दादी माँ का काढ़ा ट्राई करो, इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा। एक पैन में लो 2 कप पानी, ऐड करो 5 तुलसी के पत्ते, 1 इंच अदरक, 4 कली मिर्च, 2 लौंग और थोड़ा सा हल्दी। अब इसे 10 मिनट तक उबलने दो। थोड़ा ठंडा होने दो, फिर डालो 1 चम्मच शहद। बस, तुम्हारा इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा रेडी है। रोज 1 कप लो और सर्दी जुकाम भूल जाओ। सब्सक्राइब करो हेल्थ टिप्स होम रेमेडी।